पटना के जू घर में आंखों के सामने भालू को देखकर यकीन नहीं आ रहा था, क्योंकि इतना बड़ा भालू और जैसे वो अपने खाने को ढूंढने में लगा हुआ है। इसका ऐसा परिवेश था कि उसको लग नहीं रहा होगा कि भाई हम जंगल में नहीं हैं। और अगल-बगल का माहौल इतना खुशनुमा था, सब एक दूसरे के साथ सेल्फी लेने में लगे थे, सब हाय वगैरह कर रहे थे, आप देख ही रहे हो। और भालू के साथ तो सब अपने आप में मगन थे, और दूर-दूर से बच्चे लोग आए थे इस जंगल, इस जू का लुत्फ़ उठाने। और मुझे भी बहुत अच्छा लग रहा था इस जंगल जू में घूमकर।